गवर्नमेंट जॉब की पल पल के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी एमटीएस 2019 का जो है वैकेंसी के बारे में। ऑफिशियली जो है ये वैकेंसी रिलीज कर दिया गया है कि किस स्टेट में कितना वैकेंसी है, किस पोस्ट के रिगार्डिंग कितना वैकेंसी है, सारे कुछ जो है रिलीज कर दिया गया है। इसके साथ साथ हम इसका जो है टायर 2 का जो एग्जाम होगा ये कब होगा इसके बारे में भी इस वीडियो में डिस्कस करने वाला है। तो चलिए आपको ले चलता हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, वहाँ पे देखते हैं कि वहाँ पे क्या कुछ कहा गया है। एसएससी का जो है ऑफिशियल वेबसाइट है। सिंपल से आप अगर क्रोम ब्राउजर में जाके www.ssc.nic.in सर्च करेंगे तो आप इस वेबसाइट में चले आएंगे। तो इसे आप जो है डेस्कटॉप मोड में ओपन करना है ना, अगर आप मोबाइल में देख रहे हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 6 नवंबर को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग जो है टेंटेटिव वैकेंसी फॉर द जो है मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ सिलेक्शन 2019, इसको आपको ओपन कर लेना है। इसका अंदर जो है आपको सारे कुछ डिटेल जो है यहाँ पे मिल जाएगा कि स्टेट में कितना वैकेंसीज हैं एंड आपका जो है जितना क्वारीज है सारे कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एमटीएस में 2 जो है एज ग्रुप रहता है, एक आपका जो है 18 से 25 साल का एक एज ग्रुप रहता है और एक रहता है 18 से 27 साल का एक एज ग्रुप रहता है यहाँ पे। अब जो टेंटेटिव जो है इसका अगर वैकेंसी की बात किया जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं एनडब्ल्यूआर रीजन में यहाँ पे देख सकते हैं ये जो स्टेट है पंजाब स्टेट में टोटल कितना वैकेंसी है। तो जनरल का जो है यहाँ पे 2 वैकेंसी, ओबीसी का 2 है, एससी का कोई भी नहीं है, एसटी का कोई भी नहीं है, यानी कि यहाँ पे टोटल 4 वैकेंसी है। जम्मू की बात किया जाए, ये जो एज ग्रुप है 18 से 25 एज ग्रुप में जम्मू की बात किया जाए तो जो है जनरल की जो है 8 वैकेंसी है, ओबीसी का 3 वैकेंसी है एंड एसटी का जो है यहाँ पे 1 वैकेंसी है। कोई भी यहाँ पे एससी का कोई भी वैकेंसी नहीं है। तो यहाँ पे टोटल की बात की जाए तो 12 यहाँ पे टोटल वैकेंसी है। ठीक उसी तरह चंडीगढ़ की बात किया जाए तो जनरल की जो है यहाँ पे 16 है, ओबीसी का 12 है एंड एससी का 1 है, यहाँ पे एसटी का जो है यहाँ पे 1 है एंड जो है एक सर्विसमैन का यहाँ पे 3 है। तो टोटल मिला के यहाँ पे आपका जो है 34 जो है यहाँ पे वैकेंसी है। ईडब्ल्यूएस जो है यहाँ पे 3 वैकेंसी है इनका। अब बात करें हरियाणा की, यहाँ पे बात किया जाए तो हरियाणा में जो है यहाँ से कोई भी वैकेंसी नहीं है। अब जो है इसका अगर टोटल इस रीजन की अगर बात की जाए तो टोटल इस रीजन में जनरल का आपका 26 वैकेंसी हो गया, ओबीसी का आपका 17 हो गया, एससी का 1 वैकेंसी हो गया, एसटी का आपका 4 वैकेंसी हो गया, ईडब्ल्यूएस का अगर बात की जाए तो 3 वैकेंसी हो गया एंड टोटल की बात की जाए तो 51 यहाँ पे वैकेंसी है। अब बात कर लेते हैं हम एनआर रीजन में, अगर बात किया जाए तो एनआर रीजन में सबसे ज़्यादा वैकेंसी की बात किया जाए तो यहाँ पे दिल्ली में ज़्यादा वैकेंसी है। यहाँ पे जनरल का आपका 577 जो है यहाँ पे टोटल वैकेंसी है। ओबीसी की बात किया जाए तो 425 है यहाँ पे, एससी की बात किया जाए तो 39 है, एसटी का अगर बात किया जाए तो 86 है। ईडब्ल्यूएस की बात किया जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं इकोनॉमिकली बैकवर्ड सेक्शन की अगर बात की जाए तो यहाँ पे 117 यहाँ पे टोटल वैकेंसी है एंड यहाँ पे एक सर्विसमैन के भी है, यहाँ पे ओएच की भी है, एचएच की भी है एंड वीएच की भी। इनका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसका जो है पीडीएफ का लिंक मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं राजस्थान की, अगर बात की जाए तो यहाँ पे 39 है, ओबीसी का 34 है, यहाँ से एससी का 11 है, एसटी की बात की जाए 13 है, यहाँ पे ईडब्ल्यूएस का जो है 5 है, टोटल की बात की जाए तो यहाँ पे 102 है यहाँ पे। ठीक उसी तरह अगर झारखंड की बात किया जाए तो 86 हो गया, 55 हो गया, 13 हो गया, 15 हो गया, 19 हो गया। अब टोटल की बात की जाए तो 188 यहाँ पे है। अब ये जो एनआर रीजन है, एनआर रीजन में टोटल वैकेंसी की बात किया जाए तो एनआर रीजन में टोटल वैकेंसी आपका 702 है यहाँ पे जनरल के लिए, ओबीसी के लिए जो है 514 है, यहाँ पे एससी की बात की जाए तो 63 है एंड जो है एसटी का आपका 114 है एंड यहाँ पे ईडब्ल्यूएस की बात किया जाए तो 141 यहाँ पे है एंड टोटल की बात किया जाए तो जो है 1534 टोटल यहाँ पे वैकेंसी है, एक सर्विसमैन एंड बाकी सारे को मिला के यहाँ से आप देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पे इतना वैकेंसी है। अब सीआर रीजन की बात की जाए, सीआर रीजन में आपका यूपी आता है। यूपी की बात किया जाए तो यहाँ पे जनरल का आपका 352 है, यहाँ पे ओबीसी का जो है 186 है, एससी की आपका 27 है, एसटी का आपका 68 है एंड जो है ईडब्ल्यूएस का जो है यहाँ पे 53 है एंड टोटल की बात की जाए यहाँ से टोटल आपका जो है 687 है यहाँ पे वैकेंसीज है। अब यहाँ पे बिहार की बात की जाए तो जो है आपका जनरल के लिए यहाँ पे 130 वैकेंसी है, ओबीसी का 34 वैकेंसी है, एससी का आपका 18 है हो गया, एसटी का आपका 23 हो गया, ईडब्ल्यूएस का जो है आपका यहाँ से 18 हो गया। टोटल की बात की जाए तो 223 यहाँ पे टोटल वैकेंसीज है। अब अगर टोटल की अगर बात की जाए तो ये जो यहाँ पे इस रीजन की अगर टोटल की बात की जाए तो 910 टोटल यहाँ पे इस रीजन में वैकेंसी। यहाँ पे आपका रीजन वाइज आता है, आप जो है कौन से रीजन से आप फॉर्म भरे हैं आपको ये पता चल जाएगा कि आपके इस रीजन में कितना कुछ वैकेंसी है। तो यहाँ पे अगर ईआर रीजन की बात की जाए तो ईआर रीजन में वेस्ट बंगाल की बात की जाए तो यहाँ पे जनरल के 225 है, ओबीसी का जो है 218 है, एससी का 50 है, एसटी का जो 46 है, ईडब्ल्यूएस का जो है 99 है एंड टोटल 638 यहाँ पे वैकेंसीज है।
एंड उड़ीसा की बात किया जाए तो 82 आपका जो है जनरल के लिए हो गया, ओबीसी का 39 हो गया, एससी का आपका 5 हो गया, एसटी के 14 हो गया एंड ईडब्ल्यूएस का आपका 3 हो गया। यहाँ से आप जो है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार करके कि यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे टोटल जो है किस रीजन में कितना वैकेंसी है। आपका एनी आर रीजन की अगर बात की जाए तो जो है 108 टोटल यहाँ पे वैकेंसी है। अब अगर बात किया जाए एमपीआर रीजन में तो यहाँ पे आपका जो है मध्य प्रदेश एंड जो है चंडीगढ़ पड़ता है यहाँ पे। तो यहाँ की अगर टोटल वैकेंसी की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में आपका 62 है एंड जो है आपका चंडीगढ़ में आपका 21 यहाँ से वैकेंसी है। अब डब्ल्यूआर रीजन की बात किया जाए तो डब्ल्यूआर रीजन में आपका सबसे ज़्यादा कुछ वैकेंसी है यहाँ पे देख सकते हैं महाराष्ट्र में जो है सबसे ज़्यादा वैकेंसी है यहाँ से। तो महाराष्ट्र की टोटल के सारे मिला के अगर बात किया जाए तो 1336 टोटल यहाँ पे वैकेंसी है। गुजरात की बात किया जाए तो गुजरात में आपका 52 वैकेंसी है। गोवा की बात किया जाए तो यहाँ पे आपका 7 वैकेंसी है। अब आप यहाँ पे जनरल ओबीसी आप देख लेना यहाँ पे क्या कुछ वैकेंसी है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना एक बार। एसआर रीजन की बात किया जाए तो एसआर रीजन की अगर यहाँ पे आता है आपका मध्य प्रदेश हो गया, तमिलनाडु हो गया, पुडुचेरी हो गया, तेलंगाना हो गया। अब ये जो है चारों स्टेट मिला के यहाँ पे टोटल जो है 274 वैकेंसी है। उसमें से सबसे ज़्यादा वैकेंसी की बात किया जाए तो तमिलनाडु में है, 254 जो है तमिलनाडु में वैकेंसी है। अब केकेआर रीजन में चले आते हैं। केकेआर रीजन की बात किया जाए तो यहाँ पे आपका कर्नाटक हो गया, आपका केरला हो गया एंड जो है आपका लक्षद्वीप हो गया। लक्षद्वीप में आपका जो है कोई भी यहाँ पे वैकेंसीज नहीं है। एंड कर्नाटक की बात किया जाए तो यहाँ पे जो है 78 है एंड केरला की बात किया जाए तो यहाँ पे 54 है। टोटल की बात किया जाए तो जो है 132 यहाँ पे टोटल वैकेंसीज है। अब रीजन वाइज बात कर लेते हैं कि जो है यहाँ पे रीजन वाइज कोई स्टेट वाइज नहीं है। यहाँ पे जो आपका रीजन हो गया एनडब्ल्यूआर रीजन में आपका टोटल कितना कुछ वैकेंसी है। एनडब्ल्यूआर रीजन में आपका टोटल 51 वैकेंसी हो गया। एनआर रीजन में आपका जो है टोटल जो है 1534 वैकेंसी हो गया। सीआर रीजन में आपका 910 वैकेंसी हो गया। ईआर रीजन में आपका जो है 800 जो है 56 वैकेंसी हो गया। एनईआर रीजन में आपका 108 वैकेंसी हो गया। एमपीआर रीजन में आपका 83 वैकेंसी है। डब्ल्यूआर रीजन में आपका 1300 जो है 95 जो है वैकेंसी है आपका। एसआर रीजन की बात की जाए 200 जो है 74 है यहाँ पे। केकेआर रीजन में आपका 132 वैकेंसी है। टोटल की बात की जाए तो टोटल आपका जो है 5400 जो है 15 वैकेंसी है। ये सिर्फ एज ग्रुप जो है 18 से 25 एज ग्रुप के लिए। अब आगे हम बात करेंगे कि आगे जो आपका 18 से 27 जो एज ग्रुप है, 18 से 27 तक जो एज ग्रुप है, इन एज ग्रुप के बारे में यहाँ पे क्या कुछ वैकेंसी है। तो यहाँ पे आपका ठीक से वही आपका रीजन एज होगा। यहाँ पे भी WNR रीजन की बात की जाए तो टोटल यहाँ पे देख सकते हैं टोटल यहाँ पे 24 वैकेंसी यानी स्टेट वाइज यहाँ से देख लेना कि पंजाब में 2 वैकेंसी है आपका, जम्मू में 9 वैकेंसी है आपका, जो है आपका चंडीगढ़ में आपका 4 वैकेंसी है एंड जो है मध्य प्रदेश में जो है आपका, हिमाचल प्रदेश में आपका कोई वैकेंसी नहीं है एंड जो है आपका हरियाणा में यहाँ पे टोटल 9 वैकेंसी है। अब एनआर रीजन की बात की जाए तो एनआर रीजन में ज़्यादा वैकेंसी है। यहाँ पे देख सकते हैं दिल्ली में जो है आपका 622 वैकेंसी है। राजस्थान में आपका जो है 16 वैकेंसी है एंड जो है आपका उत्तराखंड में आपका 18 वैकेंसी है। टोटल की बात की जाए तो 656 यहाँ पे वैकेंसी है। अब सीआर रीजन में चले आते हैं। सीआर रीजन में आपका यूपी में जो है आपका टोटल की बात की जाए तो 97 वैकेंसी है एंड बिहार में आपका 47 वैकेंसी है। अब टोटल वैकेंसी की बात की जाए तो 144 वैकेंसी है यहाँ पे। अब ईआर रीजन में आ जाते हैं तो ईआर रीजन में जो है आपका बहुत ही कम वैकेंसीज है। यहाँ पे जो आपका झारखंड, सिक्किम हो गया आपका, इन आइलैंड जो हो गया आपका, यहाँ से अंडमान एंड निकोबार आइलैंड हो गया, यहाँ पे कोई भी वैकेंसीज नहीं है 18 से 27 एज के लिए। यहाँ पे आप वेस्ट बंगाल में है 62 वैकेंसीज है एंड जो है उड़ीसा में आपका यहाँ पे 39 वैकेंसीज है। अब बात करते हैं एनईआर रीजन की बात किया जाए तो एनईआर रीजन में आपका आसाम आ गया, आपका आंध्र प्रदेश आ गया, मणिपुर आ गया, ये सारे यहाँ पे है आपका देख सकते हैं। तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात किया जाए तो आसाम में ही सबसे ज़्यादा है 39 वैकेंसीज है एंड टोटल की बात किया जाए तो टोटल 62 यहाँ पे वैकेंसी है। अब एमपीआर रीजन में आ जाते हैं तो एमपीआर रीजन में जो है मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है आपका 200 जो है 233 वैकेंसी है आपका। अगर छत्तीसगढ़ की बात की जाए छत्तीसगढ़ में आपका 7 वैकेंसी है। टोटल की बात किया जाए तो 240 यहाँ पे वैकेंसी है। अब डब्ल्यूआर रीजन में आ जाते हैं तो डब्ल्यूआर रीजन में यहाँ पे देख सकते हैं टोटल की बात की जाए तो 360 जो है 360 यहाँ पे वैकेंसी है। उनमें से आपका महाराष्ट्र, गुजरात एंड गोवा में मिला के महाराष्ट्र में आपका जो है 121 जो है आपका यहाँ पे वैकेंसी है। गुजरात में आपका 234 है, गोवा में आपका 5 वैकेंसी है। अब एसआर रीजन में आ जाते हैं तो एसआर रीजन में आप देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश में कोई वैकेंसी नहीं है आपका, तमिलनाडु में 30 वैकेंसी है, पुडुचेरी में कोई भी नहीं है एंड तेलंगाना में आपका 10 वैकेंसी है। यहाँ पे टोटल की बात की जाए तो यहाँ पे टोटल 40 वैकेंसी है। अब केकेआर रीजन में आ जाते हैं तो केकेआर रीजन में यहाँ पे देख सकते हैं कर्नाटका में आपका टोटल 28 वैकेंसी है, केरला में आपका 29 वैकेंसी है। टोटल की बात की जाए तो 57 यहाँ पे वैकेंसी है। अब यहाँ पे ये जो एज है आपका 18 से 27 एज के लिए, 18 से 27 एज के लिए जो है टोटल सारे रीजन को मिला के कितना कुछ वैकेंसी है तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपका एनडब्ल्यूआर में 24 हो गया, 5 जो है 656 हो गया,
44 हो गया, 101 हो गया, 62 हो गया। एंड टोटल की बात किया जाए, टोटल जो है यहाँ पे 1600 आपका 84 टोटल यहाँ पे वैकेंसीज है। अब बात कर लेते हैं कि टोटल जो वैकेंसी यहाँ पे टेंटेटिव रिलीज किए गए हैं, यहाँ पे टोटल क्या कुछ है। 18 से लेके 25 एज ग्रुप के लिए आपका जनरल की वैकेंसी है जो है 2597 जो है टोटल वैकेंसी है जनरल के लिए। अब ओबीसी की बात किया जाए तो जो है आपका 1500 जो है 58 टोटल वैकेंसी है। एससी की बात किया जाए तो जो है 390 टोटल वैकेंसी है। एसटी की बात की जाए तो जो है 442 टोटल वैकेंसी है। ईडब्ल्यूएस की बात किया जाए तो 428 वैकेंसी है। टोटल मिला के आपका 18 से 25 एज के लिए आपका जो है 5415 वैकेंसी है। अब ठीक उसी तरीके के अगर एज बताया जाए 18 से 27 एज ग्रुप के लिए टोटल वैकेंसी की बात की जाए तो 1600 जो है आपका 84 टोटल वैकेंसी है। अब ये सारे मिला के टोटल जो वैकेंसी अभी टेंटेटिव रिलीज किया गया है, ये टेंटेटिव वैकेंसी रिलीज किया गया आपका 7000 जो है 99 टोटल वैकेंसी रिलीज किया गया है। यहाँ से हो सकता है कि ये कुछ हद तक बढ़ सकता है या फिर जो है आपका 100-100 कम सकता है, या फिर जो है जो कुछ यहाँ पे वैकेंसी दिया गया है यही कुछ वैकेंसी रह सकता है। अब बात कर लेते हैं इसका एग्जाम डेट। तो इसका जो है टायर 2 का जो एग्जाम होगा इसका शेड्यूल दिया गया है 1 या 24 तारीख से ये शुरू होने वाला है। अभी ये कंफर्म तो अभी नहीं है, जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा तब जो है कंफर्म हो जाएगा। लेकिन इन्होंने जो है इनका ऑफिशियल वेबसाइट में एक जो आपका शेड्यूल जारी किया था उस शेड्यूल के अनुसार जो है ये लोग 24 तारीख से जो है ये CBT 2 का जो है CBT 2 नहीं टायर 2 का जो है यहाँ से एग्जाम शुरू होने वाला है। तो अगर वीडियो के यूजफुल लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग।